बांट लेंगे। और गोलू तू भी खाना खा ले और अपने काम पर चली जाना। और सुनहरी आज तेरी स्कूल की छुट्टी है ना, तो तू आज पूरे घर की साफ सफाई अच्छे से कर लेना। ठीक है माँ, मैं कर लूँगी। टुनटुनी चिड़िया ने अपने बच्चों को काम समझाया और खुद अपने काम पर चली गई। टुनटुनी बहुत ही मेहनती थी। वो दिन भर ईंट भट्टी में मजदूरी का काम करती थी। टुनटुनी का बेटा गोलू भी बहुत ही मेहनती था। वो दिन भर हरिया